नमस्कार साथियों, एक बार फिर से मैं गिरीश जोशी आपके सामने एक बहुत ही जबरदस्त हमारे संस्था के प्रोडक्ट के माध्यम से जो रिजल्ट आया है बागेश्वर में, मैं उसको लेके आया हूँ। मेरा नाम है गिरीश जोशी, मैं खटीमा उत्तराखंड का रहने वाला हूँ और अपनी संस्था एसलीपीएस बैलेंस का एक फाइटर हूँ। ये हमारे साथ बैठे हुए हैं सर आपका क्या नाम हुआ? मेरा नाम त्रिलोक सिंह है। त्रिलोक सिंह जी। त्रिलोक सिंह जी, आपको क्या समस्या थी? मेरी दमा की समस्या थी। दमा, अस्थमा। उसके लिए आप क्या इलाज कर रहे थे पहले से? पहले से मैं ये हिलर हिलर को इस्तेमाल करता था। अच्छा, ये पंप ये लेते थे? हाँ, पंप लेता था। अच्छा, कितने समय से थी ये प्रॉब्लम आपको? ये करीबन 2 साल से हुई थी। ओके, तो आपने 2 साल से ये पंप वगैरह आप लेते थे? लेता था। ओके, जब आपने हमारे प्रोडक्ट लिए, कितने महीने आपने हमारे प्रोडक्ट लिए हैं? 3 महीने लिए। 3 महीने लेके अब आपका ये पंप छूट गया? हाँ, पंप छूट गया मेरा। परमानेंट छूट गया? परमानेंट छूट पक्की बात है? आपने जो हमारे प्रोडक्ट खाए थे उनके कुछ नाम आपको याद है क्या? अब याद नहीं मुझे। इम्यूनोडॉग था, हाँ, एलर्जी डॉग था, हाँ, और कप डॉग था, हाँ, देसी ऑयल, मिर्ची और पंच तुलसी, हाँ, पंच। और ये ओमेगा डॉग। हाँ। साथियों, ये प्रोडक्ट इन्होंने यहाँ पे हमारे प्रॉपर खाए और खाने के बाद आज आपके सामने आपको परमानेंट जो है ये ठीक हो गया। दमा की समस्या परमानेंट ठीक है। ऐसा तो नहीं कि आपको किसी दबाव में ये नहीं, क्यों नहीं जा रहा? नहीं, बिल्कुल सही होगा। ओके, देखिए साथियों, ये बागेश्वर के रहने वाले हैं। बागेश्वर बागेश्वर कौन सी जगह? मैं रवाई खान का रहने वाला। रवाई खाल, बागेश्वर, उत्तराखंड। तो इनकी अस्थमा दमा की जो समस्या थी 2 साल से, आज वो परमानेंट सिर्फ 3 महीने हमारे प्रोडक्ट का कोर्स करके यहाँ पे ठीक है। तो मैं धन्यवाद करना चाहूंगा हमारी संस्था के एमडी का, जिन्होंने इतने बेहतरीन प्रोडक्ट बनाए। थैंक यू, नमस्कार। नमस्कार।